बिना सब्जी की रोटी खाइए कैसी लगती है, ऐसे ही लगती है आपकी वीडियो बिना साउंड इफेक्ट के। अगर आपको बिल्कुल फ्री में साउंड इफेक्ट यूज करना है तो आ जाओ बता दूंगा। सबसे पहले आप अपने फोन में किसी भी VPN को कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद कैपकट एप्लीकेशन को ओपन करो। ओपन करने के बाद आपको जो भी वीडियो में साउंड इफेक्ट ऐड करना है वही वीडियो को ऐड कर दो। सो ऐड करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा ऑडियो, वहाँ पे क्लिक करो। फिर से एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड्स, वहाँ पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। देन आपको आपकी वीडियो रिलेटेड जो भी साउंड इफेक्ट पसंद आ रहा है उसको डाउनलोड करके यूज कर लेना। अगर आपको फिर भी नहीं मिल रहा है तो कमेंट कर दो साउंड, मैं आपको पर्सनली DM कर दूंगा।